इस बाइक का मैंने इससे पहले अपलोड किया था एक वीडियो कि इंजन से पिस्टन का साउंड आ रहा था। मैंने उस तरह की बाइक बोला था मैंने, तो उनमें से कई सारे भाई कमेंट किए कि सर ऐसा नहीं है, पिस्टन का कोई साउंड नहीं है, वो पेट्रोल गलत सलत डलवाने से इस तरह की आवाज़ आती है BS6 में। तो मैं फाइनली आपको फिर से आपको यही चीज़ें दोहराना चाहूँगा दोस्तों कि अब तक इसका साउंड ख़त्म हुआ या नहीं हुआ, क्योंकि अब तक कई महीने हो चुके हैं और इसका अभी तक मैंने देखा कि साउंड जैसा का तैसा है। मैं आपको सुनाता हूँ, चलो आगे बढ़ाते हैं वीडियो को। तो अभी देखिए मैं बाइक को स्टार्ट करूँगा और इसका साउंड सुनाता हूँ फिर से। तो गाइस मैं फाइनली आपको क्लियर बताऊंगा कि इसका साउंड क्या चीज़ का है और ये किस तरीके से साउंड ख़त्म होगी, किस तरीके से इसका आवाज़ ख़त्म होगी। अभी देख सकते हैं बाइक स्टार्ट और ये आवाज़ कर रही है इंजन से। तो मैं आपको क्लियर बताता हूँ कि इसका जो आवाज़ है दोस्तों, ये पिस्टन का आवाज़ है। बिल्कुल क्लियर के साथ मैं कह सकता हूँ कि इसका पिस्टन का साउंड है, पिस्टन का आवाज़ है। क्योंकि जब मैं बाइक को स्टार्ट करता हूँ उस टाइम में ज़्यादा आवाज़ करती है। जब शुरू में हम स्टार्ट करते हैं कुछ ज़्यादा साउंड करता है और फिर थोड़ी देर बाद वो आवाज़ कम हो जाता है, लेकिन वो कम नहीं होता जो होना चाहिए, फिर भी आवाज़ करता ही रहता है। और मैं अगर बाइक को रेस में दूँ तो उस टाइम आवाज़ ख़त्म हो जाती है, और नॉर्मल में अगर हम रखें 20 की स्पीड में रखते हैं तो आवाज़ ज़्यादा करती है। तो इस तरह की जो साउंड होती है दोस्तों, वो पिस्टन का साउंड होता है। आप लोगों में से कह रहे थे कि ये साउंड सर ये पेट्रोल का है, पेट्रोल अगर चेंज कराएंगे दूसरा पेट्रोल देंगे तो आवाज़ सही हो जाएगी, या फिर इंजन ऑयल चेंज कराएंगे तो आवाज़ सही हो जाएगी। मैंने अभी इसका इंजन ऑयल भी चेंज किया, फिर भी आवाज़ जैसा का तैसा ही पड़ा हुआ है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आवाज़ कैसे सही होगी। आवाज़ इसकी दोस्तों इस तरीके से सही होगी कि अब इसका सिलेंडर काम करना होगा। सिलेंडर में जो पिस्टन दिया हुआ होता है अंदर में, स्टैंडर्ड साइज़ के बदले उसको ओवर साइज़ का पिस्टन देना होगा, तभी वो आवाज़ सही होगी। इससे इनसे मैंने कहा था कि आप शोरूम में कंप्लेन करना, वहाँ देखो क्या कहता है। तो उसने इसे ये कह दिया कि सभी बाइक में इस तरह की साउंड कर रही है। तो हो सकता है सभी बाइक में इस तरह की कंप्लेन आया हो, लेकिन ये जो कंप्लेन है दोस्तों, ये बिल्कुल सिलेंडर ब्लॉक का कंप्लेन है। इसका पिस्टन का साउंड है, ना कि इसका फ्यूल इंजेक्शन का। ये कोई नोजल एलिमेंट नहीं है दोस्तों, कोई डीजल वाला इंजन नहीं है जो नोजल के ज़रिए से पिस्टन साउंड करेगा, क्योंकि उसमें पिस्टन साउंड होता है नोजल के ज़रिए से। और इसमें कोई नोजल नहीं होता दोस्तों, इसमें फ्यूल इंजेक्शन है। इसमें इतना कोई प्रेशर नहीं होता है जो ये आवाज़ करेगी। तो दोस्तों बस हमें इतना ही बताना था, थोड़ी सी छोटी सी जानकारी। तो आशा करता हूँ इस वीडियो को कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो से फ़ायदा को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।